सा चमका धनुष मेरा, न बिकी गर्जन टंकार। देख जैसे दहाड़े कोई सिंह बड़ा, रण में मेरी ललकार। देख भयभीत भई अरकी सेना, मेरा ये रूप विकराल। देख कर स्वर्ण वस्त्र रथ पर सवार, सब भगे स्वयं का काल। देख आंखों में क्रोध की ज्वाला थी, रण का कण कण मैंने लाल किया। दुर्योधन पुत्र लक्ष्मण का एक क्षण में ही संहार किया। कल तहस नहस कौरव सेना, सारे षड्यंत्र का नाश किया। ना देखा किसी ने रण ऐसा, मैंने मौत का तांडव नाच किया। जब एक एक कर हुए परास्त सब कुरुक्षेत्र के रण में, तब पुत्र मरण प्रतिशोध भाव उठा दुर्योधन के मन में। तब कर्ण ने फिर पीछे से वार कर धनुष को मेरे काट दिया। मुझे एक अकेले के विरुद्ध आए 7 महारथी लड़ने।